topic which I'm going to cover today in this video is about poverty. Why it is necessary to know about poverty? What are its type? What are its causes? And how you're going to overcome with that? That everything I'm going to cover today in this video. So stay tuned, watch the whole video, and do not forget to like, share, and subscribe. So without wasting time, let's start. Why it is necessary to know about poverty? Yes, it is very important to know about poverty. इसको जानना बहुत जरूरी है because it is a major cause of social tension and it threatens to divide your nation because of income inequality. Income inequality होने के वजह से there is a chances to divide your nation and this is the reason why you should know about poverty. See what happened? A small portion of people have large amount of money and the big amount of people have very less amount of money. So here what happens? The majority of people, those who don't have money, they are weak, and the less number of people, they have amount in their hand. So it is very important to know about poverty. Now what is the meaning of poverty? Poverty ka matlab kya hota hai? Poverty is a state or condition in which a person or a community lacks the financial resources and essentials for a minimum standard of life. See, poverty means the income is so low that the basic human need can't meet. Means इतना income कम होता है कि जो basic need होता है food, clothing and shelter उसके लिए भी उनके पास sufficient पैसे नहीं होते हैं कि वो अपना lifestyle सही तरीके से अच्छे तरीके से खाना खा सके, अच्छे कपड़े पहन सके, अच्छे घर में रह सके. So इतनी amount भी नहीं होती है उनकी. So there are types of poverty that we will see now. Now type of poverty. What is type of poverty? So here first one is situational poverty. Situational poverty क्या होता है कि ये temporary होता है. This is a temporary poverty and it is based on occurrence. Means अगर कोई environmental disaster है या फिर if the person is very sick, वो बहुत बीमार है, suddenly उसको job छोड़ना पड़ गया, वो jobless हो गया. Now second one is generational poverty. Generational poverty क्या है कि एक से दूसरे generation को pass on होता है. यहाँ पे क्या होता है, ये situation ऐसा है कि this is really very very complicated you can say and the person is trapped so badly that he cannot come out of that situation. वो उस situation से बाहर नहीं निकल पाते हैं और उनके पास कोई tool भी नहीं होता है कि जिससे उनको कोई solution मिले. So this is really very complicated one. Now the third one is absolute poverty. Absolute poverty क्या है? Extreme poverty है. यहाँ पे scarcity होता है, even जो basic food होता है, जो बोलते हैं ना कि normal जो हम खाना खाते हैं, दाल चावल सब्जी रोटी, even वो आप fulfill नहीं कर पाते हो, आप proper health checkup नहीं कर पाते हो, proper education नहीं दे पाते हो, and you are not even able to get the proper information जो day to day life में चल रहा है, उसका information आप gather नहीं कर पाते हो. जो इस type की जो भी information होती है या requirement होती है, जब नहीं फुलफिल कर पाते हैं तो उसको बोलते हैं एब्सोल्यूट पॉवर्टी. एंड इसमें क्या होता है कि ड्यू टू कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर, जब प्रॉपर फूड एंड वाटर नहीं मिलता है तो बहुत सारे डिजीजेस हो सकते हैं, लाइक माल न्यूट्रिशन एंड जो भी वाटर कंटामिनेटेड डिजीजेस होते हैं वो सारे हो सकते हैं. तो ये सारी चीजें क्या होता है, गरीबी की तरफ लेके जाती है, राइट? सो दिस इज ऑल्सो अ टाइप ऑफ एब्सोल्यूट पॉवर्टी. एंड नाउ द फोर्थ वन इज रिलेटिव पॉवर्टी. रिलेटिव पॉवर्टी में क्या होता है, लिविंग स्टैंडर्ड कंपेयर किया जाता है पॉपुलेशन लिविंग इन सराउंडिंग, जितने भी सराउंडिंग में लोग जो वहां पे रह रहे हैं उस सराउंडिंग में उनके साथ में कंपैरिजन होता है कि, और यहाँ पे क्या होता है कि जो पुअर है उसको पॉवर्टी लाइन में किसको कंसीडर किया जाता है, इवन इफ द पर्सन इज नॉट एबल टू अफोर्ड द वेकेशन फॉर देयर चिल्ड्रन एंड फॉर देयर फैमिलीज एंड इवन इफ दे आर नॉट एबल टू परचेज द गिफ्ट फॉर क्रिसमस और एनी ओकेशन फेस्टिवल, कोई भी ओकेशन फेस्टिवल पे अगर वो गिफ्ट नहीं खरीद कर पा रहे हैं. And then even if they are not able to send their kids to university, अगर वो higher education के लिए अपने बच्चों को नहीं भेज पा रहे, तो this kind of poverty is considered into relative poverty. Now number five, rural poverty. इसमें क्या होता है, जब population below 50,000 होता है जो भी village में, वहां पे क्या होता है proper job opportunities नहीं होती, service available नहीं होता है, and even there is no support for disabled persons. प्रॉपर एजुकेशन नहीं होता है, क्वालिटी एजुकेशन नहीं मिलती, एजुकेशन होता भी है तो वो दैट इज इंफीरियर क्वालिटी, मींस देयर द पर्सन डू नॉट गेट प्रॉपर एजुकेशन और क्वालिटी एजुकेशन यू कैन से. सो दिस आर द रीजन व्हाई दिस काइंड ऑफ पॉवर्टी गेट्स क्रिएटेड. सिक्स, अर्बन पॉवर्टी. अर्बन पॉवर्टी क्या होता है, ये कौन से एरियाज में मोस्टली क्रिएट होता है, जो सिटीज के सबसे क्राउडेड एरियाज होते हैं, जहां पे पॉपुलेशन ओवर 50,000 होता है, उस टाइप के एरियाज में इस टाइप की
पॉवर्टी क्रिएट होते हैं वहां पे क्या होता है कि प्रॉपर हाउसिंग या प्रॉपर सर्विस अवेलेबल नहीं होता है. द पीपल दोज हु आर वेरी क्राउडेड, बहुत ज्यादा क्राउडेड होने के कारण क्या होता है वहां पे वॉयलेंस होता है, अनहेल्दी एनवायरमेंट क्रिएट होता है एंड दैट इज ओनली बिकॉज ऑफ ओवर क्राउडेड. सो दिस आर ऑल टाइप ऑफ पॉवर्टी एंड नाउ वी विल सी व्हाट आर द कॉजेस ऑफ पॉवर्टी. बट बिफोर वी डिस्कस अबाउट कॉजेस लेट मी टेल यू ऑल, डू यू नो हु वाज द फर्स्ट पर्सन टू डिस्कस अबाउट पॉवर्टी लाइन इन प्री इंडिपेंडेंस? क्या आपको मालूम है कौन था फर्स्ट पर्सन? दादा भाई नौरोजी, ही वॉज द फर्स्ट पर्सन. दिस मैन वॉज द फर्स्ट पर्सन टू डिस्कस अबाउट पॉवर्टी लाइन. पॉवर्टी लाइन के बारे में सबसे पहले प्री इंडिपेंडेंस में सबसे पहले इन्होंने डिस्कस किया था पॉवर्टी लाइन के लिए. और इनका ट्रिक क्या था पॉवर्टी लाइन जाने का, जो प्रिजनर्स थे, जो कैदी थे, जो जेल में होते थे, उनका जो मेन्यू होता था उसका कॉस्टिंग वो निकालते थे. और उस कॉस्टिंग के साथ में उन्होंने ये सोचा कि जेल में तो सिर्फ अडल्ट रहते हैं, यहाँ पे तो बच्चे भी हैं, नॉर्मल सोसाइटी में तो बच्चे भी हैं, तो उन्होंने कॉस्ट को प्रॉपरली एडजस्ट किया और उसके बाद में उन्होंने एक पॉवर्टी लाइन का प्रॉपर कॉस्टिंग निकाला. और उसके बाद में क्या हुआ कि बहुत सारे और भी पॉलिसीज बने पॉवर्टी लाइन के बारे में स्टडी करने के लिए. सो हियर इन 1962 द प्लानिंग कमीशन फॉर्म द स्टडी ग्रुप एंड इन 1972 अ टास्क फोर्स ऑन प्रोजेक्शन ऑफ मिनिमम नीड एंड इफेक्टिव कंजप्शन डिमांड वॉज फॉर्म एंड इन 1989 एंड 2005 एक्सपर्ट ग्रुप वॉज फॉर्म फॉर द सेम रीजन. पॉवर्टी लाइन को स्टडी करने के लिए ये सारी पॉलिसीज बने थे. बेसिकली पॉवर्टी को दो तरीके से स्टडी किया जाता है, वन इज पुअर एंड वन इज नॉन पुअर, दैट यू कैन सी विद द हेल्प ऑफ ग्राफ. नाउ बैक टू कॉजेस, वी विल सी द व्हाट आर द कॉजेस ऑफ पॉवर्टी लाइन. पॉवर्टी लाइन की कॉजेस क्या है, ठीक है? द फर्स्ट वन इज इनएडिक्वेट एक्सेस टू क्लीन वाटर एंड न्यूट्रिशियस फूड. इससे क्या होता है कि अगर प्रॉपर फूड नहीं खा रहे हैं जिसमें वो बहुत सारे विटामिन या मिनरल्स हो, या फिर क्लीन वाटर नहीं पी रहे हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है कि वो डायरिया जैसी बीमारी होती है उनको, या बहुत सारे कंटेमिनेटेड वाटर के कारण जो भी डिजीज होता है उस टाइप के डिजीज होते हैं. प्रॉपर हेल्थी फूड नहीं होने की वजह से वो उनके बॉडी की एनर्जी लेवल उतनी अच्छी नहीं होती है, तो वो ज्यादा हार्ड वर्क नहीं कर पाते हैं, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल नहीं कर पाते हैं. और बीमारी के कारण क्या होता है, बहुत सारे जो रूरल एरियाज होते हैं वहां पे क्या होता है उनको बहुत लंबा ट्रैवल करना पड़ता है, एक छोटी सी मेडिसिन भी लेनी जानी हो तो उनको बहुत दूर जाना पड़ता है. तो दिस इज वन ऑफ द रीजन फॉर पॉवर्टी लाइन. सेकेंड वन इज लिटिल और नो एक्सेस टू लाइवलीहुड और जॉब्स. हमको लगता है कि जहां चाहे वहां रहा है, जो चाहेगा उसको काम कैसे मिलेगा, काम कैसे नहीं मिलेगा, दिमाग ही नहीं होगा सामने वाले के पास में तो कहां से काम मिलेगा. ऐसा नहीं है. इवन इफ द पर्सन विल्स टू वर्क, अगर वो काम करना भी चाहते हैं तो वहां पे बहुत सारी जगह ऐसे हैं जहां डेवलपिंग या रूरल एरियाज में जहां पे जॉब फैसिलिटीज नहीं है, लोग जॉब फैसिलिटीज नहीं है, उनके पास काम ही नहीं है. ओवर पॉपुलेशन होने के कारण, क्लाइमेट चेंज होने के कारण क्या होता है कि उन लोग को कोई भी टाइप का काम नहीं होता है, क्योंकि ट्रेडिशनल फोर्स बहुत ज्यादा होता है उनके ऊपर. सो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द रीजन और कॉजेस यू कैन से ऑफ पॉवर्टी लाइन. देन थर्ड वन इज कॉन्फ्लिक्ट कैन अफेक्ट द पॉवर्टी लाइन इन सेवरल वेज. वो भी अलग अलग तरीके से अफेक्ट कर सकती है. बहुत सारी कंट्री ऐसी है जो बहुत डेवलप है लेकिन मे बी ड्यू टू सम नेचुरल डिजास्टर वहां पे बहुत तबाही हो गई हो और जिसके कारण क्या है उनको बहुत सारी नुकसान का सामना करना पड़ा, दैट कैन बी द रीजन. एंड इसका एक एग्जाम्पल हो सकता है कि सपोज अ फार्मर जिसको टेंशन है या वो स्ट्रेस में है कि उसका जो भी क्रॉप है वो चोरी हो जाएगा, उस चोरी के डर से वो क्या करेगा, प्रॉपर प्लांटेशन करेगा ही. सो दिस कैन बी ऑल्सो द रीजन ऑफ पॉवर्टी लाइन. फोर्थ वन इज इनइक्वालिटी. इनइक्वालिटी क्या होता है कि यहाँ पे बहुत सारे कंट्रीज में क्या होता है, जो पुअर पीपल है उनकी सुनवाई नहीं होती है. जो भी कम्युनिटी होती है वो कितना भी अगर अपना बात रखना चाहते हैं तो उस बात का इम्पोर्टेंस नहीं होता है. सो दिस कैन ऑल्सो बी द रीजन, क्योंकि जो कम्युनिटी होता है वो क्या करता है, रिच लोगों को ज्यादा प्रायोरिटी देते हैं और जो गरीब होता है उनको उतनी इज्जत नहीं मिलती है, उतना उनकी सुनवाई नहीं होती है. बहुत सारी जगह होती है बट मैक्सिमम जगह ऐसा होता है. दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द कॉज. देन फिफ्थ वन इज पुअर एजुकेशन. बहुत सारे विलेजेस में क्या होता है, एजुकेशन सिस्टम है लेकिन उतना बेस्ट क्वालिटी का एजुकेशन बच्चों को नहीं मिल पाता. जो
अगर एजुकेशन सिस्टम ही अच्छा नहीं है, अगर उनकी स्टडी अच्छी नहीं हुई है, तो वो क्या होगा, वो गरीबी की तरफ ही जाएंगे, क्योंकि उनको नई टेक्नोलॉजी या नए इंफॉर्मेशन के बारे में पता ही नहीं होता. सो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द कॉज ऑफ पॉवर्टी लाइन. देन क्लाइमेट चेंज. सडन क्लाइमेट चेंज के कारण प्रोडक्शन, बहुत सारे जो अलग अलग प्रोडक्शन होते हैं वो सब क्लाइमेट के ऊपर भी डिपेंड करता है. क्लाइमेट के कारण क्या होता है कि बहुत सारी जगह लोग बीमार पड़ना शुरू हो जाता है. उस बीमारी के कारण क्या होता है, उनका खर्चा बढ़ जाता है, उनके मेडिसिन का खर्चा, उनके ट्रैवलिंग का खर्चा, एन नंबर ऑफ एक्सपेंसेस आर देयर विच दे हैव टू फेस. सो दिस वॉज ऑल्सो वन ऑफ द रीजन. देन लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, ये भी एक रीजन है. बहुत सारे जगह क्या होता है कि लोग ट्रैवल करना चाहते हैं एक जगह से दूसरे जगह, लेकिन प्रॉपर रोड नहीं होने की वजह से क्या होता है कि वही डिस्टेंस बहुत लंबा हो जाता है. अगर उनको वॉक करके जाना है, या फिर बहुत सारे जो हॉस्पिटल्स होते हैं या स्कूल्स होते हैं बच्चों के लिए, वो अगर नहीं अवेलेबल है बहुत लॉन्ग डिस्टेंस के कारण भी क्या होता है कि बच्चों को स्कूल, अच्छे स्कूल में भेज नहीं पाते हैं, गरीब लोग अच्छे हॉस्पिटल में अपने बच्चों को दिखा नहीं पाते. सो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द रीजन. दैट लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर कैन ऑल्सो बी वन ऑफ द रीजन फॉर पॉवर्टी लाइन. एट वन लैक ऑफ रिजर्वर्स, ये क्या होता है कि बहुत सारे कंट्रीज में या बहुत सारे जगह पे क्या होता है, बहुत सारे जो गरीब लोग होते हैं वो बहुत सारी चीजों के लिए प्रिपेयर नहीं होते हैं, या वो बीमार हो रहे हैं, या फिर कोई क्लाइमेट चेंज हुआ है, या फिर कोई नेचुरल डिजास्टर आया है. उसकी वजह से क्या होता है कि एक सडन ऐसा फेज आता है उनकी लाइफ में जब वो पूरी तरीके से हिल जाते हैं, और उनको अपना घर अगर चलाना होता है तो उनको सारी चीजें धीरे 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 करके बेचना पड़ता है. अगर अपने बच्चों का पेट पालना है, अपना पेट पालना है, तो दिस इज अ रीजन ऑफ पॉवर्टी लाइन. ये भी एक पॉवर्टी लाइन की तरफ खींच के लेके जा रहा है लोगों को, क्योंकि उनके पास में उतनी चीजों की अवेलेबिलिटी नहीं होती है. एक थोड़ा बहुत पैसा जो हाथ में होता है वो भी उस टाइम नहीं रह जाता है. सो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द कॉज. एंड देन नाइन्थ वन इज लिमिटेड कैपेसिटी ऑफ गवर्नमेंट. जो यूनाइटेड स्टेट में रह रहे हैं उनको पता होगा सोशल वेलफेयर के बारे में, या फिर फूड अवेलेबिलिटी के बारे में. जो पीपल गरीब हैं उनके लिए क्या होता है, गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, चीजों को अवेलेबल कर देती है. बट सारी गवर्नमेंट्स अवेलेबल नहीं कर सकती हैं, सारी कंट्रीज की गवर्नमेंट उतने स्ट्रांग नहीं हो सकते. सो ये एक रीजन है कि हम उसके लिए ब्लेम भी नहीं कर सकते, और ये पॉवर्टी लाइन की तरफ हमको लेके ही जाएगा. सो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द कॉज. लेकिन यहाँ पे हमको अगर बचना है तो हम क्या कर सकते हैं, व्हाट कंसर्न इज डूइंग टू हेल्प. यहाँ पे तीन चीजों को खास करके आपको ध्यान देना है. यू हैव टू टेक केयर ऑफ योर क्लाइमेट. जो भी क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसके लिए आपको प्रिपेयर होना है, या फिर क्लाइमेट का केयर रखना है, चाहे वो प्लांटेशन हो, चाहे वो प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ वाटर हो, जो भी एनवायरमेंट से रिलेटेड चीजें हैं उसका केयर आपको करना है. और जो भी आप पानी पी रहे हो वो प्रॉपर क्लीन आपको पीना है, बॉइल करके आप पियो अगर अवेलेबल नहीं है. अगर फिल्टर्स या आरओ अगर आपके पास में अवेलेबल नहीं है तो उसको प्रॉपरली बॉइल करके पीने की कोशिश करनी है. एंड लास्ट इज एजुकेशन. ट्राई टू एजुकेट योर चिल्ड्रन एज मच एज पॉसिबल. एंड दिस इज द वे हाउ यू कैन कोप अप विद द पॉवर्टी लाइन. सो हियर आई एम डन विद द टॉपिक. मीट यू ऑल इन नेक्स्ट वीडियो. टिल देन टेक केयर. बाय बाय.